من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. یہ سورہ آل عمران کے 70 رکوع کی آیت. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جو انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا جو ان پر ہماری آیتیں تلاوت کر کے سناتے ہیں اور ان کو ان کا تزکیہ کرتے ہیں، نمبر دو، اور انہیں کتاب کی تعلیم دیتے ہیں اور دین کے احکام سکھاتے ہیں، اور اس سے پہلے وہ کھلی گمراہ کے مبتلا تھے. تو یہ آیت جو ہے نا اسی مفہوم کی آیتیں جو ہے چار مقامات پر آئی ہیں. سورہ جمعہ سبح للہ ما فی السماوات ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. اللہ کی پاکی بیان کر دی جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، وہی بادشاہ حقیقی ہے، وہی پاک ہے، زبردست ہے، سارے حکمتوں کا جاننے والا ہے. وہ الذی بعث فی الامین رسولا منہم، وہی ہے جس نے امیوں میں ایک رسول کو مبعوث کیا، اٹھایا، جو انہیں یتلو علیہم آیاتی، جو ہماری آیتیں تلاوت کرتے سناتا ہے. وہ یزکیہم، ان کا تزکیہ کرتا ہے، انہیں کتاب حکمت کی تعلیم دیتا ہے. وہ انکان امین قبل الفی ضلال مبین، اس سے پہلے وہ کلی گمراہ مبتلا تھے. سورہ بقرہ کے اندر بھی یہ آیتیں دو جگہ ہیں، ایک تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ اپنے احسانات جتاتے ہوئے یہ آیت بیان کرتی. تو اللہ کے رسول کے چار فرائض: تلاوت آیات، تزکیہ نفس، کتاب کی تعلیم اور دین کے احکام سکھانا. یہ چار مین فرائض، اس کے علاوہ اور بھی ہیں لیکن چار مین فرائض. تو تزکیہ نفس کیا ہے؟ اخلاق کو سدھارنا ہے. تو یہ ہمارے فل حدیث کی کتاب پانچویں دوسری جلد ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیم میں ایمان کے بعد جس پر بہت زیادہ زور دیا وہ، اور انسان کی سعادت کو اس پر موقع بتایا، ان میں سے کہ انسان اخلاق کے حسنہ اختیار کرے، برے اخلاق سے اپنے آپ کی حفاظت کرے. تو دین کے جو شعبے ہیں، دین کے جو شعبے ہیں، ایک تو عقائد ہے، پانچ مین شعبے دین کے، پانچ مین شعبے ہیں. ایک عقائد ہے، دوسرا عبادات ہے، تیسرا معاملات ہے، چوتھا معاشرت ہے، پانچواں اخلاق ہے. تو آج جو آپ کے سامنے بات آ رہی ہے وہ اخلاق کے بارے میں. تو اخلاق کے اچھے صفات بھی ہیں اور برے صفات بھی ہیں. اپنے آپ کو برے صفات سے بچانا اور اپنے اندر اچھے اخلاق کو ڈیولپ کرنا، انگلش کے لفظ میں اپنے اندر اچھے اخلاق کو پیدا کرنا. تو حضور اللہ علیہ وسلم میں سے ایک کام یہ بھی تھا کہ آدمی اخلاق کے حسنہ اختیار کرے، برے اخلاق سے اپنی حفاظت کرے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، جن مقاصد کا ذکر قرآن میں کیا گیا، میں دو جگہ آیت تلاوت کیا، یزکیہم، ان کا تزکیہ کرتا ہے، یعنی برے اخلاق سے پاک کر کے اچھے اخلاق کو پیدا کرتے. آپ تو تھے ہی اللہ کے رسول، تو آپ کو ضرورت نہیں تھی، اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہ تو مجھے میرے اندر اچھے اخلاق پیدا کر کے. آپ دعا کرتے تھے اللہ کے رسول، پھر بھی اس کے باوجود بھی تو آپ کی دعا ہے ہم پر ہے. تو جن مقاصد کے ساتھ آپ کی بعثت ہوئی تھی ان میں ایک بتایا گیا کہ آپ کو انسانوں کا تزکیہ کرنا تھا، وہ یزکی ہیں. اس تزکیے میں اخلاق کی اصلاح اور درستی خاص اہمیت رکھتی. حدیث کی مختلف کتابوں میں خود آپ سے مضمون یہ بات کیا گیا ہے کہ میں اخلاق کی اصلاح کے لیے مبعوث کیا گیا ہوں، یعنی اصلاح اخلاق کا کام میری بعثت کے اہم مقاصد میں سے اور میرے پروگرام کا اہم جز. اور ہونا بھی چاہیے تھا کیونکہ انسان کی زندگی اور اس کے نتائج میں اخلاق کی بڑی اہمیت ہے. اگر انسان کے اخلاق اچھے ہوں تو اس کی اپنی زندگی بھی میں بھی قلبی سکون ہوگا اور انسانی زندگی خوشگوار طریقے سے گزرے گی.
और दूसरों के लिए भी इसका वजूद रहमत और चैन का सामान होगा। अगर अखलाक खराब है तो उसी परेशानी होगी, उल्टे सीधे काम अगर परेशान होता ना खुद परेशान होता है, दूसरे लोग भी परेशान हो जाते हैं वहां से, फिर दूसरे लोगों की तरफ से उसको और जो है परेशानियां आती हैं, गालियां देखे तो छोड़ते हैं खुद भी, उससे चार गालियां देते हैं वहां से, किसी को जो है गुस्सा किया गालियां देते दूसरे लोग करते हैं वहां से। दूसरों के लिए भी इसका वजूद रहमत और चैन का सिग्नल है। इसके बाद आदमी के अखलाक बुरे हों वो खुद भी जिंदगी की मसरत से महरूम रहेगा, जिंदगी के लुत्फ और मसरत से महरूम रहेगा, और जिनसे इसका ताल्लुक है इनकी जिंदगियां भी जो है बेमजा हो जाएंगी, तलख हो जाएंगी। घर में क्या जी बहुत चिड़ करता है माँ का मारो, वो शोर ऐसा रहता है बीवी बोलती बहुत ये है जी बहुत सख्त मिजाज है बला है वो ऐसा, तो अगर बद अखलाक है तो उसकी जिंदगी भी खराब है, इस लफ्ज में लोग भी उससे उसका मदद चखते। ये तो कुछ अखलाक बद अखलाक का वो नतीजा है जो दुनिया में हम देख रहे हैं, रोजमर्रा का मुशाहदा तजर्बा है, लेकिन मरने के बाद क्या होने वाला है ये तो मरने वाली अबदी जिंदगी के अंदर दोनों के नतीजे जिससे बदरजा हम निकलने वाले हैं। आखिरत में वो खुश अखलाकी का नतीजा रहमुर्रहमीन की रजा और जन्नत है। अच्छे अखलाक को जो है बहुत बड़ा मुकाम होगा तो उसको जो है वह जन्नत मिलेगी, और बुरे अखलाक का नतीजा क्या होगा, अल्लाह का गजब होगा बुरे अखलाक वालों को। अखलाक की इस्लाह के लिए अल्लाह के जो इरशादात हदीस की किताबें महफूज हैं दो तरीके के हैं, एक वो जिसने आपने उसूली तौर पर अच्छे अखलाक पर ज्यादा जोर दिया, इसकी अहमियत फजीलत बयान की, इसके अगर मामूली सवाब बयान फरमाया। दूसरे वो हैं जिन पर आपने अखलाक हसना इख्तियार करने की इस तरह बाज़ मखसूस बद अखलाकियों से बचने की ताकीद फरमाई। तो अब जो है जनरल अखलाक के ताल्लुक से जो है वह हदीसें सुनाता हूँ। अब्दुल्लाह बिन अम्र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न मिन खियारिकुम अहसनकुम अखलाकन। अब्दुल्लाह बिन अमर रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें सबसे अच्छे वो लोग हैं जिनके अखलाक अच्छे। नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने कहा कि रसूल सल्लम अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनहुम खुल्कन। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रिवायत है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ईमान वाले सबसे कामिल ईमान वाले वो हैं, अकमल कामिल का ये अकमल। कामिल ईमान वाले वो हैं जो अखलाक में अच्छे, मतलब है कि ईमान और अखलाक में ऐसी निस्बत है जिसका ईमान कामिल होगा उसके अखलाक भी लाजमन अच्छे होंगे। अलहाजा के अच्छे अखलाक अखलाक बहुत अच्छे होंगे उसका ईमान भी, जिसकी अखलाक अच्छी उसका ईमान भी कामिल है। वाजिर है कि ईमान के बगैर अखलाक किसी अमल का हत्ता की इबादत का भी कोई एतबार नहीं। हर अमल और निकी के लिए ईमान बमजिले रूह के और जान के लिए, इसलिए अगर किसी शख्सियत में अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान के बगैर अखलाक नजर आए तो अखलाक नहीं हो, चुप एक दिखाओ आयो बहुत अच्छा दिखता है, उसे दिखने का है वो, अखलाक तो अंदर से होता है, रहम अंदर से होता है, इखलास अंदर से होता है, सच्चाई अंदर से होती है। तो अगर किसी के पास ईमान के बगैर है और गैर मुस्लिमों को देखते हैं आप, वो जो है अखलाक नहीं हो एक दिखावा आए थे बोले, किसी शख्स ने अल्लाह रसूल के ईमान के बगैर अखलाक नजर आते हैं तो हकीकी अखलाक नहीं, अखलाक की सूरत है, अखलाक की सूरत है, इसलिए अल्लाह के उसकी कोई कदर कीमत नहीं ऐसी चीजों की। قیامت میں کیا ہونے والا ہے نبی دردا رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اسقل شيء يوزو في الميزان المؤمن يوم القيامه خلق حسن۔ ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن مومن کے میزان میں سب سے زیادہ وزنی چیز اور بھاری چیز جو ہوگی اس کے اچھے اخلاق ہوں گے۔ عن رجل من مزنيا قالوا يا رسول الله ما خير ما اوتي الانسان قال الخلق الحسن۔ قبیلے مزنیا کے ایک شخص نے سے روایت ہے بعض صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ انسان کو جو کچھ عطا کیا ہوا یعنی اللہ تعالی نے سب سے بہتر کیا چیز عطا کی؟ کہا کہ اچھے اخلاق۔
तो यहाँ एक शख्स का जिक्र है ना, इस हदीस को उसामा बिन शरीक से रिवायत किया है, दूसरे जो है इमाम बगवी ने। हदीसों से नचा निकलना सीनवा के अखलाक के असना का दर्जा ईमान या इससे बढ़कर नहीं है, लेकिन पहले तो ईमान होना, उसके बाद खाली अच्छे अखलाक हो बेटा कैसा, ईमान के बाद अच्छे अखलाक। तो लिख रहे हैं सबा कराम जो नशदात के मुखातब थे, इनको रसूल सल्लम की तालीम तरबियत से मालूम हो चुका था कि दीन के सबसे बड़ा दर्जा ईमान का है, और ईमान में भी तौहीद है। ये बातें बहुत आपके सामने आ चुकी, ईमान की इंपॉर्टेंस क्या है, तौहीद की इंपॉर्टेंस क्या है, सब आ चुकी है। नहीं क्या आप इखलाक के बारे में बोल रहे हैं, फिर ईमान कहाँ गया? ईमान अपनी जगह है, तौहीद भी अपनी जगह है, तौहीद की शिर्क भी अपनी जगह है। बस मुशरिकिन को जो लोग बिदती लोगों को बहुत अच्छे अखलाक वाले देखेंगे आप, बहुत दिल वाले थे उन्होंने, दिल वाले नहीं थे, दिखावा है सब चीजें जीवन की, बहुत मोहब्बत करने वाले लोग आए, फला ये सब दिखावा होता है, क्या भी नहीं रहता मालूम है। वो अखलाक जो है अखलाक का मुजाका है, वो अच्छे अखलाक नहीं है। सहाबा कराम जो इरशादात के मुखातब थे, उनको रसूल सल्लम की तालीम मालूम होता कि दीन के सबसे अहम चीज ईमान है, ईमान के अंदर भी तौहीद है, तौहीद की चीज शिर्क। इसके बाद दूसरे अरकान का दर्जा है, दूसरे अरकान तो बाद में चाहिए, मामलात है, माशरत है, फिर इसके बाद दीनी जिंदगी के जो मुख्तलिफ अज्जा हैं उनमें मुख्तलिफ जो है जिहाद से मुख्तलिफ पॉइंट से बास को बास पर फोकियत और इम्तियाज हासिल है। तो अखलाक का मकाम बहुत ऊंचा जरूर है, इंसान की हजरत और सादत और फलाह में अल्लाह के इसकी मकबूलियत में बहुत जरूर है, लेकिन अखलाक को खास और खास दर्जा हासिल है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन पहले तो ईमान होना चाहिए। कुछ लोगों के जाहिर अखलाक को देखकर आप दुकान खाए, कुछ लोग रहते हैं वैसे, ये बहुत रुक के जो जो कच्चे लोग जरा देखे तब क्या बोलेंगे, अखलाक दिखाते हैं लेकिन ईमान ही नहीं रहता, वहां शिर्क में उबतला रहते हैं, बिदअत में उबतला रहते हैं, तो वो जो है कोई काम के नहीं वैसे अखलाक मालूम है। अन आयशा रज़ी अल्लाह ताला क़ालत समयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु इन्नल मुमिन लयुद्रिक बिहुस्नि खुल्क़िही दर्जत क़ायमि लैली व सायमि नहार। आयशा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि अल्लाह ने फरमाया साहिब ईमान बंदा अपने अच्छे अखलाक से उन लोगों का दर्जा हासिल कर लेता है जो रात भर नफिलें पढ़ने वाले और दिन भर रोजा रखने वाले, अच्छे अखलाक से। अब अच्छे अखलाक क्या है, आगे है वो होना के मामूली चीज़ें, अच्छे अखलाक सच्चाई अमानत दयानत इखलास, अरे ये तो क्या क्या है सब। इंसान क्या है पूरा सोना, पूरा सोना हो गया इंसान। मतलब है कि अल्लाह के इस बंदे का यह हाल हो कि अकीदे और अमल के लिहाज से सच्चा मोमिन हो, साथ ही इसको पक्का ईमानदार ईमान है, उन्हें फिर अकीदे के लिहाज से है, साथ ही इसको हुस्न अखलाक की दौलत भी नसीब हो है, तो जो है उसको दर्जा क्या है रात भर की इबादत का, सुबह की ना दिन भर रोज़ का दर्जा मिल जाता है। अगर रात की नमाज ना पढ़ता हो, कसरत से रोज़ा रखता हो, लेकिन फिर भी अपने उसके अखलाक की वजह से कोई आया है, अच्छा सलूक कर रहा है उसके साथ, दिन में कोई मिलने आया है, रात में कोई ये आ गया है कुछ, तो ये सब चीजें जो है उसके अखलाक के ऊपर मुबनी। कसरे से नफिल रोजे रखता हो लेकिन फिर भी अपने हुस्न अखलाक की वजह से उन शब बेदारों इबादत गुजारों का दर्जा पालेगा जो कायमुल्लैल और सायमुन्नहार है, यानी जो और जो रातें नफिलों में काटते हैं और दिन को रोजा रखते हैं उनसे बड़ा दर्जा मिल जाता है। अन मुआज़ बिन जबल काला कान आखिरु वसाया आखिर मा वसानी भी रसूल सल्लम ये नवजा तो रिजली फिल गर्दी अना या मुआज अहसिन खुलक लिन्नास। मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो अल्लाह के रसूल के चहेते साहबी थे, आपने उनसे फरमा दिया या मुआज इन्नी उहिब्बुक, ए मुआज मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। ये देखो अल्लाह के रसूल बोले, तो मुआज भी बोले अल्लाह के रसूल मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ अल्लाह के रसूल, हर नमाज बाद तू ये दुआ करना मत छोड़ दे, अल्लाहुम्मा आइनी अला जिक्र का व शुक्र का उसने इबादत, अल्लाह तू मदद फरमा तेरे जिक्र पर, तेरे शुक्र पर, तेरी अच्छी इबादत पर। तो आपने वसीयत फरमाई थी और मां उसको यमन का जो है काजी बनाकर
गवर्नर बनाकर भेजा था। तो बहुत सारे ऐसे हदीसे हो क्या क्या बोलिए के, तो मैं एक ही बात बोले, सब बातें अलग अलग हदीसों में आई हैं। जब आपने सवारी के पैर पर अपना रिकाब रखा, पैर रखा, तो रखता ना ऊंट पर जो है उसके रिकाब में पैर रखा, तो आपने फरमाया मास अपने अखलाक को लोगों के लिए बेहतर बनाओ, बंदगान के साथ अच्छे तरीके से पेश आओ अल्लाह के लिए। तो ये बहुत सारी नसीहत थी, उसमें ये भी एक नसीहत थी। अल्लाह के रसूल ने अपनी हदीत तैयबा के आखिरी दौर में हजरत मुआज़ को यमन का गवर्नर बनाकर भेजा। मदीने तैयबा से उनको रुख्सत करते वक्त आपने अपने खास एहतमाम के साथ बहुत सी नसीहतें की थी, तो वो अलग अलग जगह हैं। तुम कैसा फैसला करोगे एक बारी पूछे, उसके बाद वो पूछे, सब अलग अलग मौके पर अलग अलग ना, बहुत सारी वसीयतों में से ये भी थी। आपकी हजरत मुआज़ का इशारा इस हदीस में इस मौके पर, इसका मतलब है कि जब मैं अल्लाह के रसूल के हुक्म से अपनी सवारी पर सवार होने लगा और इसके रिकाब में अपना पांव रखा, तो उस वक्त आखिरी नसीहत हुजूर ने मुझसे फरमाई कि अरे मास अल्लाह के बंदों से अच्छी अखलाक से पेश आओ। अभी बड़ा पोस्ट होने के बाद क्या है, चल हट, वो होता ना जितना बड़ा होता होता आदमी लोगों को वो करता है, लोगों से अच्छी अखलाक से अहसिन खुल्क लिन्नास, लोगों के लिए अच्छे अखलाक से बर्ताव करो, अल्लाह से खुश अखलाकी से पेश आना। वाज़ह है कि खुश अखलाकी का तकाज़ा नहीं कि जो मुजरिम है उसको छोड़ दो, ये भी नहीं है, लोग गलत समझ लेते हैं। देखो साहब उसे जिसका मुस्तक है उसे वो करना है, फिर क्या कर सकते। जो आदमी जिसका मुस्तक है तो हाकिम होने के बाद उसको सजा जो सजा देने के लिए, चोर के हाथ काटना है जो करना करना है मालूम, ऐसा नहीं हो सकता। खुद अल्लाह के रसूल भी ऐसा नहीं किया। एक औरत थी फातिमा, उसका नाम फातिमा था, चोरी की जुर्म में पकड़ी गई वहां से। तो जो है उसामा जो अल्लाह के रसूल के चहेते थे, सब बिन जैद, जैद जो आपके मुंह वाले बेटे थे ना, उनके बेटे उसामा, तो अल्लाह के कितना चाहते थे उनको। तो जाके कौन बोलना, जो अलग अलग प्यारा है उसने बोलना करो, क्या बोले तो उत्साह का अलग अलग, क्या तू अल्लाह के हुजूर में ये करता है भाई? अगर मोहम्मद की बेटी फातिमा भी चोरी करती उसके हाथ काट डालता था पहले, मोहम्मद की बेटी फातिमा अगर चोरी करती तो मैं उसके हाथ काट डालता था। अब उसकी बार बार शिकायतें आ रही थी, उसके बाद उसकी गवाहें मिले बराबर, बार बार उसकी शिकायतें आ रही थी उस औरत की, लेकिन इनकार कर जाती थी, चोरी कर छोड़ देती थी गपचुप। तब एक मिजाज उसका चोरी करने का बन गया था, उसे क्या करना, मजबूरी से काटना, हाथ काटना पड़ा। तो जो है ये जो है बदअखलाकी नहीं है, ये अल्लाह को कायम करना है। इस तरह से जो लोग दूसरे जुर्म के ये हो गए थे, मुस्तक हो गए थे ना, संसार किए गए, क्या कर सकते, कूड़े लगाना था, संसार करना था, वो भी किए गए। अब क्या कर सकते हैं, अल्लाह कानून है, कानून अल्लाह का है, लगाना पड़ा था, अल्लाह के लोग क्या कर सकते, उनको माफ करने का हक नहीं है अल्लाह के रसूल को, वो कान माफ करने का कहां है। गाबिरिया नाम की कवरत थी, उसको हो गया, तो वो औरत जो है आती है अल्लाह के लोग के पास, अल्लाह ने तो अल्लाह रसूल मुंह फेर लेते, अल्लाह रसूल मुझे बात मुझे पाक कीजिए, तो इधर मुँह कर लेते हैं, इधर क्या पाक करना समझ ना, जो है कहाँ तक अखलाक है होता कर, अल्लाह रसूल मुझसे जिना हुआ है, अल्लाह बोलते हैं क्या करना होता, क्या सबूत है पूछे अल्लाह रसूल, सबूत है कि मुझे हमला है, आप क्या बोलते हैं बोला, अरे फिर अंदर तेरे बच्चा है, तुझे हम संसार करेंगे, वो बच्चे क्या हाल होगा, जा वो बच्चा पैदा होने के बाद आ जा, देखो औरत का भी हाल कैसा है ना, किस तरह से उनकी तरबियत हुई थी उन लोगों की, किस तरह तरबियत हुई थी उसको, जो है गई 9 महीने के बाद जो है बच्चा बच्चों ने बताया वहां से, तो बच्चे को दूध कौन पिलाएगा उसके बाद, इससे अलग पूछे उससे, उसकी दूध पिलाने की मुद्दत है भी, तो तेरी जिम्मेदारी है दूध पिलाने की, जा दूध पिलाकर जा,
बारात भेज रहे हैं उसको, उसको दूध पिलाने के, दूध पिलाने के बाद उसके हाथ में रोटी लेकर आई। पूछा अल्लाह अकबर कौन है जो इसकी बच्चे की निगरानी करेगा, इसे बोलते हैं अल्लाह अकबर मैं करूँ, चलो इसको करो। तो ये जो है इस्लाम खुलकर करना है, छुपकर नहीं करना है। लिया शद मोमिनों ईमान वालों का एक गुरु उसको देख ले, यानी ये सजा मिलती है करके। तो उसको जो है किया गया, तो उसे जब पत्थर मार रहे थे तो उसके खून का छींटे निकले। खालिद बिन बोले तो क्या गंती औरत, खालिद अपने मुंह को रोको, मतलब इतना अल्लाह के रसूल जो है दखला। इसने वो तौबा की है जिसकी तौबा सारे इस पर तकसीम किए थे, सारे लोग मगफरत हो जाती थी। इसने वो तौबा की है, इसकी तौबा जो है अगर सारे मदीना और तकसीम सारे लोगों की जो मगफरत हो जाती थी। देखो यहाँ अल्लाह के रुपये अखलाक कैसे हैं, यहाँ अनसाहिर अखलाक चले तो खान कहाँ तक वहाँ किए, फिर जो है उसके उसके खिलाफ कुछ मत बोलो। इस तरह से एक शख्स जो है उसका नाम क्या है मौलाना, वो जो जिना किया था सब, वो भी आता है मर्द, मर्द का जिक्र आता है ना उसे, नहीं नहीं वो नाम याद नहीं आ रहा है, मैं नाम भूल रहा हूं मैं बहुत से लोगों के। उसका भी ऐसे चाल पूछो जिना का तो क्या तुझे मालूम है, पूछ देना जिना तो ऐसा है। फिर यहां तो पूछते हैं इस तरह से सुरमेदानी सुरमे के समझ जाती है, वैसा हुआ क्या, हाँ हाँ वैसे हुआ, कहा थे दीवाना सर कहने क्या ये शराब के पी के देखो ही नहीं बोले उसे सुंग देखते नहीं अलग उसकी होश आवाज अच्छी नहीं, होश आवाज अच्छी है उन्हें, मुझे मुझे पाक करो, मुझे पाक करो, कैसा मिजाज बनाते बोला कल आखिर दिन अभी से अगर सजा पा जाऊंगा तो वहां जाने में बच जाऊंगा, आखिर दिन बच जाऊंगा, ये उनको था। उसे जब मार के निकले उसे उसे भी संसार किया गया। तो क्या बेवकूफ आदमी चुप कर चुप मर गया, चुप बैठना नहीं अब कर ले। तो अल्लाह बोले वो लाश पड़ी थी कुत्ते की लाश पड़ी कि गधे की लाश पड़ी थी, तुम जरा खाओ बोले अल्लाह। हाँ क्या बोल रहे हैं आप, तुम जो गिबत कर रहे थे ना अपने भाई की, हो वो जन्नत की नगरों में लौट रहा है वहां पर, इसकी तुम गिबत करते थे जन्नत की नगरों में लौट रहा हो, देखो तुम उसकी गिबत कर रहे थे और तुम्हारा उसकी गिबत करना ऐसा है मरे भाई का गोश्त गधे का गोश्त खा रहे खाओ तुम। कहाँ अखलाक करना है, कहाँ जो है करना है, कितना अल्लाह के उसका लिहाज करे उसका। देखो खुश वाजरे की खुश अखलाकियत का नहीं कि जो आदि मुजरिम है, जुल्म पेशा बदमाश, सख्ती का मुस्तक हो, सख्ती के बारे इनका इलाज नहीं हो सकता, उनके साथ नरमी की जाए, ये नहीं होने चाहिए, अखलाक नहीं है ये, तो अपने फराइज की में कोताही है, फराइज में मुदानत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। बहरहाल अदल व इंसाफ और अल्लाह की हुदूद की पाबंदी के साथ मुजरिमों की तादीब और ताजिर में उन पर सख्ती करना इसी अखलाई कानून भी किसी अखलाई कानून में भी उसने अखलाक के खिलाफ नहीं हो सकता। अखलाक अपनी जगह है, कानून अपनी जगह है, हुदूद अपनी जगह है। यह हदीस पहले गुजर चुकी है कि हजरत माज बिल जबल को यमन रुख करते हुए अल्लाह के रसूल ने यह फरमाया था कि शायद इसके बाद मुझसे तुम्हारी मुलाकात ना हो सके, और बजाय मेरी मेरी मस्जिद के और मेरी मेरी मस्जिद के मेरी कब्र पर तुम्हारा गुजर हो जाए। अल्लाह तक अंदाजा हो गया था बेशमत हो बेख्तियार होना शुरू कर दिया, क्योंकि आपको ऐसी बात करने की आदत नहीं थी, इसलिए हसरत नमाज ने समझा कि अल्लाह अपनी वफात की तरफ इशारा फरमाए, शायद अब इसके बाद मुझे रसूल की जरूरत नहीं हो, चुनाचे आपका बेख्तियार होना शुरू कर दिया, लगा तसल्ली दी आपने, तसल्ली दी अल्लाह इन नास मुझसे सबसे करीब लोग कौन है, बी अल मुत्तकून मन कानो वहसकानो, जो मुत्तकी लोग हैं मुझसे करीब है, कहां भी रहते क्या है, तुम दूर रहते क्या हो तुम मुझसे करीब ही चलो।
कहीं भी हो, किधर भी हो, अगर तुम मुत्तकी परहेज़गार हो तो तुम मुझसे करीब हो। अब थे मुत्तकी लोग जहां कहीं भी हो मुझसे करीब ही, और यही बात तो हुज़ूर की जब आए तो जो है वफात हो चुकी थी, आपकी खबर पर आपके गुजर हो गया। अन मालिक बलग हो अन्ना रसूलुल्लाह कहा बुयस्तु लिउतम्मिम हुस्न अखलाक। इमाम मालिक से बदतर इरसाल हदीस रिवायत की गई है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया मैं इस वास्ते भेजेगा कि अखलाक की खूबियों को कमाल तक पहुंचाऊं, सिर्फ अखलाक को सिखाऊं ये नहीं बल्कि अखलाक की खूबियों को कमाल तक पहुंचाऊं। तो साहबा कराम के अंदर जो कमाल अखलाक का पैदा हुआ था उसकी वजह से इससे मालूम कि अखलाक की इसलाह और मकारिम अखलाक की तकमील आपके खास मकासिद बासत में से है, जैसा कि ऊपर अर्ज किया गया। कुरान नजम जिस तज़किये का खास काम बताया गया है अखलाक की इसलाह, इसी का इसका हम जुज़ी। अन अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लम इन मिन अहब्बिकुम इलैय अहसनकुम अखलाकन। अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह ने फरमाया तुम दोस्तों में से ये सबसे ज्यादा महबूब वो लोग हैं जिनकी अखलाक अच्छे। जाबिर रज़ी अल्लाह की रिवायत में जिसको इमाम तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है कि इन मन अहब्बिकुम इलैय तुम में सबसे मुझसे प्यारे वो लोग हैं, वह अक़रबकुम मिन्नी मजलिसन और मुझसे मजलिस में बहुत कुर्बत रखने वाले वो हैं, यौमुल क़यामत यहाँ तो क़यामत के दिन सबसे प्यारे मुझे और क़यामत में मुझसे करीब मेरे साथ मेरी मजलिस में सबसे करीब होंगे इनके अखलाक अच्छे होंगे। तुम दोस्तों में सबसे महबूब हैं और क़यामत के दिन उन्हीं की जो मुझसे करीब होंगे उनकी मजलिस करीब होगी, उनकी बैठक मुझसे करीब होगी जिनके अखलाक तुमसे ज़्यादा बेहतर हो, सबसे बेहतर हो। गोया अल्लाह के रसूल की महबूबियत और क़यामत के दिन आपका क़ुर्ब नसीब होने में उसने अखलाक की दौरान ख़ास दखल है। उसने अखलाक के सिलसिले में आपकी अल्लाह की दुआ भी पढ़ लीजिए, आप अपने लिए दुआ किया और अल्लाह के लिए दुआ करते थे, ये दुआ अपने लिए भी कीजिए। नाचत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ालत काना रसूलुल्लाह सल्लम यक़ूलु अल्लाहुम्मा अहसनता खल्की व अहसन खुलूकी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला करती हैं कि अल्लाह के रसूल अपनी दुआ में याद करते हैं कि अल्लाह तूने अपने करम से मेरी जिस्मानी ज़ाहरी बनावट अच्छी बनाई है ना, अल्लाह के रसूल सबसे हसीन थे। तो दूसरे ने कहा कि मुसव्विर ने एक ऐसी तस्वीर बनाई उसको तो अपना कलम तोड़ दिया ऐसा बनाया नहीं अल्लाह ताला, एक ही बनाया अल्लाह मुसव्विर ने जो है ऐसा अल्लाह के रसूल की एक तस्वीर ऐसी बनाई उसको कलम ही तोड़ दिया, ऐसा कोई नहीं पता किया। तो अल्लाह के रसूल दुआ करते थे अल्लाह तूने मेरी सूरत अच्छी बनाई है, मेरे अखलाक भी अच्छे कर दे। अल्लाह के रसूल से हुस्न अखलाक की बहुत दुआएं बहुत से मौकों पर मुख्तलिफ अल्फाज में रिवायत की गई हैं, वो तो उनकी किताब जो है दुआओं की किताब के अंदर है। अब यहाँ सिर्फ और एक दुआ तहज्जुद की नमाज की कुछ तफसील रिवायत की, इसमें आपने दौरा नमाज जो दुआ की है आपने दुआएं मांगा करते थे उसमें अल्लाहुम्मा इहदीनी लिअहसनिल अखलाक ला यहदी लिअहसनिहा इल्ला अंत व अंत इल्ला अंत व सिर्फ अन्नी सैया ला यसरिफ अन्नी सैया इल्ला अंत। ए अल्लाह तू मुझको बेहतर से बेहतर अखलाक रहनुमाई कर, तेरे सिवा को बेहतर अखलाक की रहनुमाई नहीं कर सकता। ए अल्लाह तू मुझे बुरे अखलाक से बचा और तेरे सिवा कोई भी बुरे अखलाक से मुझे बचा नहीं सकता। तो ये अखलाक की इम्पोर्टेंस के बारे में थी। आगे मुख्तलिफ नौनात के तहत अल्लाह के इरशादात हैं जिसमें आपने खास खास अखलाक की तरकीब दी, बुरे अखलाक से बचने की जो है ताकीद फरमाई। तो ये बहुत बड़ा चैप्टर है। तो रहमदिली और बेरहमी ये उनवान है। रहमत तो अल्लाह की सिफत है, हर इंसान में अल्लाह ने कुछ रहमत रखी वो अल्लाह की रहमत है, वो भी ताकि जानवर भी बच्चा देने के बाद मैंने पैर क्यों नहीं रखता, गाय अपना बच्चा जानती है पैर रखो तोड़ मार सकती नहीं करता, ये अल्लाह की रहमत उसके अंदर। दरअसल अल्लाह की खास सिफत है।
रहमान और रहीम इसके खास नाम है। जिन बंदों में अल्लाह ताला की सिफत का जितना अक्स होगा वो इतना ही मुबारक है, अल्लाह ताला की रहमत के इतने ही मुस्तक है वो लोग। इसके अंदर बेरहम है वो, अल्लाह की रहमत से इतना जो है महरूम है लोग, बहुत से लोग महरूम है, क्या कर सकते हैं। दूसरे पर रहम खाने वाला ही अल्लाह की रहमत का मुस्तक है, दूसरे पर रहम खाने वाला ही। عن جرير بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرحم الله من لا يرحم الناس۔ جرير بن عبد الله سے روایت ہے کہ اللہ نے ارشاد فرمایا وہ لوگ اللہ کی رحمت سے محروم رہیں گے جن کی دل جو انسانوں پر رحم نہیں کرتا۔ انسانوں پر رحم کرو اللہ تم پر رحم کرے گا، رحم کرو تم زمین والوں پر اللہ رحم کرے گا تم پر، آسمان والوں تم پر رحم کرے گا۔ اس حدیث میں الناس کا لفظ ہے، لا يرحم الناس، ناس میں کافر مومن سب عام ہے، جو مومن کافر متقی فاجر سب کو شامل ہے، بلا شبہ رحم سب کا حق ہے۔ البتہ کافر حضرت سچی ہمدردی کا تقاضا یہ ہے کہ کافروں کے ساتھ سچی تقاضا یہ ہے کہ اس کو کفر اور فجور کے انجام سے اس کا درد ہو ہمارے دل میں، اس کو بتایا جائے دیکھ بھی تیرا کفر تجھ کو جہنم میں لے جائے گا، یہ اصل چیز ہے، ہم اس کو بچانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ کوئی دنیاوی جسمانی تکلیف ہو تو اس کو بچانے کو کرنا بھی، یہ بھی کر سکتے، کسی دنیاوی تکلیف میں مبتلا ہے کافر بھی فاسق بھی، اس کو بچانا، جسمانی تکلیف میں ہو تو اس کو بچانے کو کرنا بھی رحم دلی کا تقاضا ہے اور ہم کو اس کا حکم ہے۔ عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرحمون یرحم اللہ یرحم الرحمن يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء۔ عبد اللہ بن عمر بن عاص سے روایت ہے کہ اللہ نے فرمایا اللہ کے رسول نے رحم کرنے والوں اور ترس کھانے والوں پر رحمان رحمت کرے گا، رحمان جو ان پر رحم کرے گا۔ زمین پر بسنے والی مخلوق پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ مطلب خدا کی خاص رحمت کے مستحق وہ لوگ ہیں جن کے دل بندوں، ان نیک دل بندے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کی مخلوق کے لیے رحم ہے۔ اس حدیث میں زمین میں بسنے والی مخلوق کی ساری مخلوق پر رحم کرنے کی ہدایت فرمائی گئی۔ اس میں انسانوں کے طبقوں کے لیے جانور بھی شامل ہیں، جانور تک کو بھی۔ ہاں اب یہاں ایک ہے، ایک کتے کو پیاسے کتے کو پانی اور بخش دیا گیا۔ یہ دیکھو انا ابی عمرہ رضی اللہ تعالیٰ بینما رجل یمشی بطریق اشتد، یہاں تو جو ہے ایک آدمی کا ذکر ہے، ایک جگہ عورت کا ذکر ہے۔ مومی ستن، مومی ستن کے معنی زانیہ، پیشاور زانیہ۔ وہ پھر ہے ایک عورت جو ہے جو وہ کرنے والی تھی وہ جا رہی تھی، ٹھیک ہے۔ یہاں یہ حدیث بخاری مسلم کی ہے، تو نبی حضرت رضی اللہ عنہ قال قال اللہ کے رسول نے فرمایا بینما یمشی بطریق اشتد للعطش، جا رہا تھا خوب پیاس لگی تھی، فوجد بئرن ایک کنواں تھا، فنزل فیہا فشرب پانی پیا، ثم خرج باہر آیا، فاذا کلب یلس یاکل السرا من العطش فقال الرجل لقد بلغ هذا الکلب من عطشی مثل الذي كان بلغني ونزل بئرا وملا خفه ثم امسك بفيه فسقى القلب فشكر الله له وغفر له، قال يا رسول الله وين لنا في البهيم اجرا؟ قال نعم في كل ذات قبض رتبه اجرا۔ ابو هريره رضي الله تعالى عنه عليه السلام ایک آدمی راستے سے جا رہا تھا، اسے سخت پیاس لگی تھی، چلتے چلتے اسے کنواں ملا، کنویں کے اندر اترا، پانی پی کر باہر آیا، باہر سے نکل کر اس نے دیکھا کہ کتا جس زبان باہر نکلی ہوئی ہے پیاس کی طرح سے کیچڑ چاٹ رہا ہے، کیچڑ جو کچا ہوتا ہے نا چاٹ رہا ہے۔ اس آدمی نے کہا کہ اس کتے کو بھی پیاس اس لیے سے مجھے لگی ہے۔ اس کتے پر رحم کھا کر اس نے کنویں میں اترا، اپنے چمڑے کا جو موزہ تھا اس میں پانی بھرا، پانی بھر کے لا کے وہ کتے کو پلایا۔ اللہ تعالیٰ اس کی رحم دلی اور محنت کی قدر فرمائی اللہ نے، شکر اللہ والا شکر ادا کیا اللہ ہمارا
سے ترجمہ ہونا تو شکر اللہ, شکر اللہ نے اس کی قدر فرمائی, اس کے عمل پر اس کو بخش دیا. تو صحابہ نے لگ لو کیا اسے جانوروں پر رحم کرنے کا, ہاں ہر جاندار پر رحم کرنے کا, لیکن سانپ بچھو اس پر رحم نہیں کرنا ہے. جاندار سے مراد جو ایزا پہنچانے والے جانور ہیں ان کو نہیں کرنا ہے. جانوروں کی تکلیف دور کرنے پر بھی ہمیں اجر و ثواب ملے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں, ہر زندہ اور تر جگر رکھنے والے جانور پر کرنے سے تکلیف دور کرنے میں ثواب ہے. تو یہاں جو ہے ایک آدمی کا ذکر ہے, اور دوسری حدیث کے اندر جو ہے ایک مومی سدن کے پیشاور عورت جو تھی اس کا ذکر ہے. صرف وہی تقریبا وہی واقعہ ہے. بعض اوقات ایک معمولی عمل دل کی خاص کیفیت سے یا خاص حالات کی وجہ سے اللہ کے یہاں بڑا قبولیت حاصل کر لیتا ہے. اس کا کرنے والا اس پر بخش دیا جاتا ہے. اب تو سب سے کنڈیشن کیا, ایمان والا ہونا کنڈیشن ہے. اچانک کیا بھی نہیں, سب علی کتے کے پانی پلا تو بخش دیا گیا, تو کیسا ہو؟ ایسا نہیں ہے, ایمان والا تھا سب تھا, تھوڑے بہت گناہ اور کیا تھا. اب اس کے بعد یہ کمل اس کا جو ہے, اب کہاں کتا مرتا کہ میرا کیا, میرا پانی بھی چلے گا, چل جا سکتا. اس سے دل میں رحم آ گیا, اسے جیسے مجھے پیاس لگی اسے پیاس لگی. اب کیسا کرنا, ڈول رسی نہیں تھی تو اپنا جو چمڑے کا جو موزہ تھا وہ ڈبا کو نکال کو لیا, کو پانی پلایا. اتنی مچھلی اٹھایا نا, میرا مجھے جانے کھائی, یہ کیا لگا ایسا نہیں سوچا انہیں. جیسے مجھے پیاس لگی تھی اسے وہ بھی جاندا سب. یہ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کو معاف کر دیا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ایسا رحم کرنے والا پر رحم کرتا ہے, یہ دکھانا ہے. اس پر اس کو بخش دیا. اس حدیث میں اس کی نوعیت بھی ہے کہ آپ ذرا سوچیے, ایک شخص گرمی کے موسم میں اپنی منزل کی طرف چلا جا رہا ہے, اس کو پیاس لگی ہے, اس حالات میں اس کو ایک کنواں ملتا ہے لیکن پانی نکالنے کوئی سامان رسی ڈور ڈورا نہیں ہے. مجبوری سے پانی پینے خود ہی کوئی مت رہا, وہیں پانی پیا اور نکل آیا. اب اس کی نظر ایک کتے پر پڑی جو پیاس کی طرح سے کیچڑ چاٹ رہا ہے. اس کے حالات پر ترس آیا, دل میں یہ دایا پیدا ہوا کہ اس کو بھی پانی پلاؤں. اس وقت ایک طرف اس کی اپنے حالات کا تقاضا ہے کہ اپنا راستہ لوں, منزل پر جلد پہنچ جاؤں, دوسری طرف اس کا جذبہ رحم کا دایا پیدا ہوا, خواہ میں راستہ کھوٹا کیوں نہ ہو جائے, کنویں کے پانی میں کتنی محنت اور مشقت کرنا پڑے اور دیر کیوں نہ ہو جائے, میں اللہ کے مخلوق کو پیاس کی تکلیف سے نجات دوں. اس کشمش کے بعد اس نے اپنی طبیعت کے آرام کو, تقاضے کو جو ہے چھوڑ کر رحم کے جذبے کے مطابق فیصلہ کیا. کنویں میں اتر کر موزے میں پانی بھرا اور منہ میں تھاما, کیسا چڑھنا پڑا, ایسا چڑھ کر منہ میں پکڑے, وہ منہ پکڑ کر موزہ منہ میں تھام کر مشقت ہونے سے پانی نکال لایا اور اس پیاسے کتے کو پانی پلایا. اس بندے کی خاص حالت تعالیٰ پر اللہ کو رحمت کو جھجا گیا, اسی پر اس کی مغفرت کا فیصلہ کر دیا اللہ تعالیٰ. اگر مغفرت و بخشش کے اس فیصلے کا تعلق صرف کتے کو پانی پلانے کے عمل سے نہ تھا بلکہ اس سب اتنا پورا بیک گراؤنڈ ہے, یہ تصب کس طرح ہوا, کیا ہوا. عبداللہ بن جعفر قال دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم حیات لرجل من الانصار وإذا فيه جمل فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حن وزرفت عيناه فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فمس زفراه فسكت فقال من رب هذا الجمل لمن هذا الجمل وجاء فتى من الأنصار وقال لي يا رسول الله قال لي يا رسول الله وقال له ألا تتقي الله في هذا البهيمة التي ملكك الله يا فإنه شکا اللہ تی انگلا تجی ہو بتو اب. عبداللہ بن جعفر سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول ایک دفعہ ایک انصاری صحابی کے باغ میں تشریف لے گئے, وہاں ایک اونٹ تھا. جب اس اونٹ نے آپ کو دیکھا تو درد بھری آواز میں رونا شروع کر دیا. اونٹ جس سے بچے آواز نکالتے ہیں, ویسا بچے جیسا کرتے ہیں ویسا رونا شروع کر دیا اور آنکھوں سے آنسو بھی آنے لگے. اسے اللہ کے قریب ہو گئے, آپ نے اس کی کنپٹیوں پر کنتیوں پر لکھا ہے اپنا دشت پھیرا, اسے گھوڑے یا اونٹ پر پھیرا کرتے ہیں. اونٹ خاموش ہو گیا تو آپ نے فرمایا یہ اونٹ کس کا ہے, اس کا مالک کون ہے؟ ایک انسانی نوجوان ہے ان کا کہ اللہ رسول میرا اونٹ ہے. تو آپ نے فرمایا یہ بیچارہ بے زبان جانور کے بارے میں تمہارے بارے میں اللہ سے نہیں رہتے تم,
इसका अल्लाह ने तुमको मालिक बनाया, इससे मुझे शिकायत करती है, तुम उसको भूखा रखते हो, काम ज्यादा लेते हो, उसको दुख पहुंचाते हो। तो अल्लाह ताला आपको मौजूदा थोड़ी बातें भी, जानवर की बातें आप समझते हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम ही नहीं, उल्लिम नमुंतिकतुर, जानवर की बातें हमको सिखाएंगे। यहाँ जो है हमारे नबी सल्लम भी समझते थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम, दाऊद सलाम सुलेमान अलैहिस्सलाम जिस तरह समझते थे, हमारे रसूल सल्लम भी जानवर की बात है। इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मौजूदा तौर पर परिंदों की बोली समझ लेते थे, जिसके कुरान में वो उल्लिमना मंतिकता ये, इस तरह अल्लाह के भी जानवर की बातें मौजूदा तौर समझ लेते थे। सैतीस में ऊँट की शिकायत को समझने और इससे बात बढ़ी, इसमें चिड़िया की शिकायत को समझने का जिक्र है, जो बाज़ाहिर इसी कबील की है और वो हुज़ूर का एक मौजज़ा है। हदीस की खास तालीम है कि जिसके पास कोई जानवर हो उसकी जिम्मेदारी है कि उसको खिलाने पिलाने से गाफिल ना हो, उस पर काम का बोझ भी उसकी कोशिश ज़्यादा न डाले। दुनिया ने इंतजाद बेरहमी की जिम्मेदारी को अब समझा है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लम ने 14 साल पहले दुनिया को सिखाया है, इसी पर जानवर पर जुल्म ना करो, लगभग जब सिखा के गए। अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला बिन अबी वलकुन्ना मा रसूल सल्लम फी सफरिन फंतलक लिहाजतिन फरेना खुमरतन माहा फरखानी वखजना फरखैहा फजात अलहुमरत फजालत तारिशु फजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल मन फज हाजी बिवलदिहा रुद्दुहा वलदहा इलैह वरा करियतन नमलिन पद हरखना फकाल मन हरका हाजा कुलना कुलना نعم قال انه لا ينبغي يذهب بالنار الا رب النار حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے عبد الرحمن اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک سفر میں ہم اللہ کے ساتھ تھے آپ کو ظاہر ہے تشریف لے گئے اللہ کے رسول اسی اصل میں ہماری نظر ایک چھوٹی سی چڑیا پر پڑی سرخ چڑیا عمرتن نیل کنٹ پڑی پڑی جس کے ساتھ چھوٹے دو بچے بھی تھے वो बच्चे को ना पकड़ ले बैठे चिड़िया के बच्चे को वो चिड़िया आई हमारे सरों पर मंडलाने लगी बच्चा छोड़ो मेरे आपने तो अल्लाह के रसूल इतने अल्लाह को तशरीफ लाए किस इसके बच्चों को पकड़ ले ऐसे था है इसके बच्चे छोड़ दो वापिस कर दो आपने फिर आगे देखा कि एक बस्ती चूंटियां थी आपने चूड़ी की बस्ती देखी जिसमें जमीन का एक टुकड़ा ऐसा था जहां चूंटियों के बच्चे सुराख थे चिड़ियों की बहुत कसरत थी वहां लोगों ने आग लगाई थी अपने किसने उसको आग लगाई सर हमने आग लगाई आग के पैदा करने वाले खुदा की सेवा किसी के सेवा नहीं किसी जानवर को आग का साथ दे इससे मालूम है कि जानवर हत्या के जमीन की चुटनों का भी हक है कि उनको बिला वजह न सताया जाए
अच्छे अखलाक के बारे में जो है एक बात आपके सामने आई कि जो है अच्छे अखलाक की इम्पोर्टेंस क्या है। तो अखलाक के अच्छे सिफात भी बुरे सिफात भी, तो पूरा जायजा सुना देता हूँ आपको। रहम के बारे में, रहम और बेरहमी, तो आइंदा और पढ़ सकते हैं आगे। सखावत और बुखल, सखावत अपनी चीज लोगों को दे देना, अल्लाह के लिए देना, नहीं देना रोक लेना, बुखल एक अच्छी सिफत है, उसकी उसकी अपोजिट जो बुरी सिफत है। एहसान, बगैर किसी इसके किसी पर जो है कुछ ज्यादा अच्छा सलूक करना, किसी के साथ बगैर किसी इसके जो है तवक्कु के अच्छा सलूक करना, एहसान। बोलते हैं बहुत बड़ा एहसान करे सब, तुम्हें पुत्र करना से एहसान, उसका आराम पहुंचा जाए, उसके कोई काम किया जाए, एहसान। तो अल्लाह के नजदीक छोटे छोटे एहसान की भी बड़ी कदर कीमत है। ईसार, अपनी जरूरत को रोककर दूसरों की जरूरत पूरा करना, ईसार, अपनी जरूरत रोककर दूसरों की जरूरत पूरा करना, ईसार कहते हैं उसको। उनस मोहब्बत और बेगानगी अदावत है, तो अल्लाह के रसूल उनस मोहब्बत का पैकर थे, तो ईमान वालों के अंदर जो है उनस मोहब्बत होती है, बेगानगी नहीं होती। तो अल्लाह के लिए भी सब मोहब्बत अल्लाह के लिए रखना चाहिए, और बहुत अदावत भी अल्लाह रखना चाहिए, किसी से बहुत अदावत है तो अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए मोहब्बत दरअसल अल्लाह की ताज़ीम इबादत है। अल्लाह के लिए मोहब्बत करना अल्लाह की ताज़ीम, उसकी अल्लाह की इबादत है। अल्लाह के लिए मोहब्बत में रखने वाले अल्लाह के महबूब हो जाते। अल्लाह के लिए मोहब्बत करने वालों का दिन खास इम्तियाज क्या होने वाला है। जो लोग अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं कल अरश के साए में होंगे। मोहब्बत ही जरिए कुर्ब मैयत है, जो जिससे मोहब्बत करता है कल उसके साथ रहेगा, आदमी जिससे मोहब्बत करता है कल उसके साथ रहेगा। यह हदीस से सब है आगे। इस्लामी हमदर्दी और गमखारी, तो सारे मुसलमान एक अकीदा रखने वाले हैं, आपस में जो है एक जान की तरह रहना चाहिए उन लोगों को। जब उनके बाद होता कि हमने लग गया, वैसा नहीं हो सकता, कहीं भी मुसलमान को कुछ तकलीफ हो तो उसको दिल में दर्द हो। तो मुसलमानों की मिसाल एक जिस्म की तरह ये बयान किया गया है। बाहमी नफरत, अदावत, बोगस, हसद, बदगुमानी, ये सब जो है बहुत बुरी सिफात है। ईमान वाले बंदों को सताने वालों और रुस्वा करने वालों को सख्त तंबीह। हसद के बारे में खास जो है तंबीह। बग़्ज़ और कीने की जो है बुराई। नरम मिजाजी और सख्त मिजाजी। अल्लाह की उसकी नरम मिजाजी कैसी थी, आपने आपको किसी को उफ तक नहीं कहा अल्लाह के रसूल वालों ने। हिल मबुर दबारी, गुस्सा ना करना, गुस्से को पी जाना, गुस्से पर काबू रखने वाला वही हकीकी पहलवान है। गुस्से को क्या करना चाहिए, क्या उनवाना था सुना, अल्लाह के लिए गुस्सा पी जाने की फजीलत। हिल में बुरदबारी अल्लाह की सिफत है। हलीम, अल्लाह अजीमुल हलीम, अल्लाह ताला की सिफात में से हलीम। हर काम को मताना तो वकार से करना चाहिए, जल्दबाजी नहीं करना चाहिए किसी काम में। खुश कलामी और बद जुबानी, अच्छे अंदाज से बात करो, बद जुबानी
बुरे अंदाज से बात करना। फजूल बातों से परहेज करना चाहिए आदमी, कम से कम बात करो, जबान ही सब कुछ है ना। अच्छे से बात क्या है और बुरे से बात क्या है उसके खाका। तर्क के माला यानी आदमी के इस्लाम की खूबी है कि वो चीजों को छोड़ दे जो फायदा नहीं, माला यानी जो फायदा नहीं देने वाले, ला यानी जो फायदा नहीं होने, आखिरत में कुछ काम आने वाले नहीं। गीबत और बहुतान बहुत बड़ी बुराई है। सच्चाई अमानत और उसकी जिद क्या है, किस और खयानत। तिजारत में इसमें झूठ और खयानत ईमान के मुनाफी। झूठ की गंदगी कैसी है, झूठी गवाही देना गुनाह कबीरा है, झूठी कसम खाना ये भी गुनाह कबीरा है, झूठ की मुख्तलिफ किस्में क्या क्या हैं, वो खयानत की किस्में, मुख्तलिफ किस्में खयानत की। इख्तलाफ को खत्म करने के लिए कोई आदमी अपने सिर का देता है तो वो झूठ नहीं है, वो दो आदमी झगड़ रहे दोनों को झगड़ा मिटाने क्या नहीं ले वाओ क्या है कैसे, इस तरह बोलने के लिए कई कुछ मुझसे करता है क्या है, इस तरह की बात कहना है, अपनी तरफ से कह दे रहा है, उसकी तरफ से है बनाओ का नहीं मिले, अपनी तरफ से कह रहा है, लड़ने में झगड़ने में क्या है, ये बात है अपनी तरफ से कह जाना है, ये झूठ नहीं। वैदा खिलाफी और वैदा का इफा करना, वैदा इफा करना ये अच्छे अखलाक, वैदा खिलाफी करना बुरे अखलाक। तब गुरूर तकबुर, राय के दाने में तकबुर है तो जन्नत में नहीं जाएगा। तवाजु इनकिसारी, किसी तवाजु इनकारी तैयार करे आदमी। शर्म हया तो बेशर्मी बेहयाई, हया ईमान की एक शाख है। हिर्स और तमा ये बुरे सिफात में से है, तो कनात जो जितना अल्लाह दिया है उस पर ही आदमी कनात करे। सब्र और शुक्र, जो इंसान को मुश्किलात पेश आती है सब्र करे, नेमतें मिलने पर जो है शुक्र करे। तवक्कुल और रजा बिल कज़ा, तो सारे कामों में अल्लाह पर भरोसा करना तवक्कुल है, और जो पेश आता है अल्लाह की तरफ से उस पर राजी रहना। और आखिरी चीज जो लिखी है उन्होंने, इखलास और इलाहियत, सब काम अल्लाह के लिए करना। इसकी जिद क्या है, रियाकारी और दिखावा, नाम नमूद के लिए करना। तो ये पूरा जो है तज़किया है, अच्छे अखलाक क्या है और बुरे अखलाक क्या है। तो एक घंटा हो गया, नहीं काफ़ी आज के लिए, तो इंशाल्लाह आइंदा जो है अभी जो है ये सब पढ़ेंगे, क्योंकि हदीस की रोशनी में ये सभी वाक़ात नहीं, ये जज्बात क्या कर सकते। तो वाक़ात तो मैं सुनाया था, तो सूफिया के दम से वाक़ात आते हैं और कैफियात भी आते हैं वहाँ पर, सिर्फ अहादीस। अहादीस क्या है इसके बारे में, सिफात के बारे में वो आपको सुनाना है। अब हमारे जो किताबें हैं सूफिया कराम किताब, उसके अंदर जो है कैफियतें क्या होती हैं इसकी और वाक्यात कैसे हो गए एहसान। अब यहाँ तो है एक दो तीन वाक्यात आए, लेकिन वहाँ तो बेशुमार वाक्यात आते हैं। तो इंशाल्लाह हमारी मजलिस जब होगी ये बात आपके सामने आएंगी। अल्लाह ताला हम सबको बुरे अखलाक से बचकर अच्छी सिफात पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम। रब्बना ज़लमना अन्फुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन।
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما على سيدنا مولانا محمد صلاة دائمة مقبولة.